हेलो, वेलकम टू एबी ऑटोमोबाइल्स। मैं अभिषेक भंडारी आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल एबी ऑटोमोबाइल्स पे। आज हम इस फॉक्सवैगन पोलो पे काम कर रहे हैं जिसमें गियर बॉक्स के अंदर से नॉइस आ रहा है। रनिंग कंडीशन में कंटिन्यू में ऐसा लग रहा है जैसे कि गियर बॉक्स के अंदर कुछ टूट गया है। बहुत ज़्यादा तो हर गियर में आ रहा है। चलो फिर इसका गियर बॉक्स खोल के देख लेते हैं क्या है। अभी हम गियर बॉक्स खोल के देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर। हम देख पा रहे हैं कि इसमें मेटल पार्टिकल दिख रहे हैं जिससे ये कंफर्म हो जाता है कि गियर बॉक्स के अंदर कुछ टूट गया। ऑयल में कितना एमरी है पूरा? भाई वो सब लॉक है। ये एजेंसी में कितना बोला था इसका? नया गियर बॉक्स डालने के लिए बोला था। गियर बॉक्स खुल जाने के बाद कंफर्म हो गया कि गियर बॉक्स के अंदर का बेरिंग जो है वो टूट गया है। बेरिंग की हालत आप देख ही पा रहे होंगे, ये सारे टुकड़े बेरिंग के ही है। बेरिंग टूट जाने की वजह से गियर बॉक्स में बहुत ज़्यादा प्ले आ गया था जिसकी वजह से गियर बॉक्स से नॉइस आ रहा था और उसी की वजह से गियर बॉक्स हाउसिंग में भी क्रैक हो गया था। ये घिस गया है यहाँ से ले आ गया है। नई बेरिंग्स फिट करने के बाद अब हम गियर बॉक्स को वापस से असेंबल कर रहे हैं। ये कार हमारे पास आने के पहले कस्टमर ने डीलरशिप में विज़िट किया था जहाँ पे उनको बताया गया था कि पूरा गियर बॉक्स जो है रिप्लेस करना पड़ेगा जिसकी कॉस्ट लगभग से 1,70,000 तक आएगी जो कि बहुत ज़्यादा है। हम ये बिल्कुल नहीं कहते हैं कि आप आपकी कार का काम डीलरशिप में ना करवाइए, लेकिन ध्यान देने वाली बात ये भी है कि जो काम थोड़े से रिपेयरिंग से सॉल्व हो सकता है उसके लिए पूरा पार्ट चेंज करके पैसे वेस्ट नहीं करने चाहिए। नए बेरिंग डालने के बाद इसका नॉइस का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था, लेकिन फर्स्ट और फिफ्थ गियर वर्क नहीं कर रहा था। वापस से गियर बॉक्स खोलने पे हमने देखा कि गियर के टीथ थोड़े थोड़े डैमेज हो गए थे और हल्का सा गियर में प्ले भी आ गया था। फिर हमने डिसाइड किया कि इसका पूरा गियर बॉक्स ही चेंज कर देते हैं, तो हमने इसमें सेकेंड हैंड गियर बॉक्स परचेज़ करके चेंज कर दिया। गियर बॉक्स चेंज करने के बाद अब इसमें गियर बॉक्स रिलेटेड कोई भी इश्यू नहीं है और सारे प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो गए हैं। पूरा गियर बॉक्स चेंज करने के बाद भी जो इसकी टोटल कॉस्ट बन रही थी वो डीलरशिप के एस्टिमेट से आधे से भी आधी थी। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। एक और नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू।